मिली हो तुझे? तुम्हारा पुटा एसीपी कहाँ? बुलाओ मुझे, अभी मुझे मेरी बहन चाहिए। क्या ये भी केजीएफ से आएगा क्या? केजीएफ साले, केजीएफ की सर्विस ना हुई उनकी हवाई जहाज की वजह से। वो तो गलियों में हवाई जहाज चलते ना है, नहीं आ गई तो ये वाली होगा। नहीं यही आएंगे अभी 2 मिनट में। नहीं आएंगे हवाई जहाज वहीं, देखो ऊपर बादल भर रहे हैं। क्वालिस कहाँ मेरी? ऐसे मजदूरों के पेट में बैठ आऊंगा मैं? सर वो कॉलेज में हमारे डिस्कवरी वाले ले गए हैं। वाह, क्वालिस हमारी इतनी फेमस हो गई। बुड्ढे ज्यादा खुश मत हो, रिसर्च के लिए गई है गाड़ी। गाड़ी तुम्हें 15 साल की चला, तुम 20 साल रहे हो तो रिसर्च ना होगी। अरे तुम्हारी पंचायत खत्म हो गई तो मेरी बहन को ढूंढ लो एसीसी साहब। एसीसी क्यों? अंबुजा बोल देते, जंगरदक बोल देते, बिनानी बोल देते। दया इसे बताओ। अबे एसीबी की फुल फॉर्म ना जानता?